स्मोक डिटेक्टर बड़े काम की चीज है। दरअसल आग लगने पर यह एक सच्चे दोस्त की तरह काम करता है और हमें बताता है कि जल्दी बाहर निकलो, अंदर आग लगी है। अगर यह ना लगा हो तो जान खतरे में पड़ सकती है। इसमें लगे सेंसर धुएं की पहचान करते हैं और खतरा महसूस होने पर फायर अलार्म को बजा देते हैं, जिससे हमें पता लग जाता है कि अंदर आग लगी है और हम सुरक्षित बाहर निकल जाते हैं। और अगर सोचो यह ना लगा हो तो, और हमें पता ही ना चले कि अंदर आग लगी है, तो क्या होगा।